उत्तराखंड में विकास के नाम पर जो होड़ लगी प्रकृति से छेड़छाड़ करने की, नदियों पर बांध बनाने की, ये उसका नतीजा है। राज्य सरकार इतनी नालायक और निकम्मी साबित हुई है, कब आंखें खुलेंगी हमारी? क्या इस आपदा के बाद भी नहीं? किसी भी कीमत पे धारी देवी वहां से हटाई नहीं जाएंगी। धारी देवी की मूर्ति अलग है, मगर धारी देवी वो शिला है जिस शिला को बचाने के लिए हम कह रहे थे। उधर 16 जून को धारी देवी जलमग्न हुई, उसी दिन धारी देवी जलमग्न हुई, और इधर केदारनाथ में जल प्रलय आया, जो ऐसा जल प्रलय आया जो हजारों जिंदगियों को लील गया। पूज्याम यत्र पूज्यन्ते पूज्या नाम तु व्यतिक्रमा त्रीणि तत्र भविष्यन्ति दुर्भिक्षम मरणम भयम। जहाँ अपूज्य लोगों की पूजा होती है मगर पूज्यों का तिरस्कार होता है, वहाँ 3 चीजें घटती हैं, अकाल, मौत और भय। ये वहां की पूज्या उत्तराखंड की रक्षक देवी धारी देवी का तिरस्कार हुआ और तीनों चीजें आ गईं। लोग भुखमरी से भी मर रहे हैं, मौत का भी तांडव हो रहा है और भय भी वहां व्याप्त है। गंगा मैया पर बनने वाले सारे बांधों को निरस्त करिए, धारी देवी को पुनर्स्थापित करिए। और मैं धारी देवी के सामने प्रार्थना करते हुए कि मैया, ऐसी आपदा कभी उत्तराखंड में क्या पूरे देश में कहीं किसी को ना झेलनी पड़े, ये निवेदन करते हुए मैं अपनी बात समाप्त करती हूँ। आप धारी देवी को पुनर्स्थापित कर दीजिए।